वॉट इज स्टॉपिंग यू फ्रॉम एनलाइटमेंट, यानी कि क्या है जो आपको उस अल्टीमेट एक्सपीरियंस से यानी कि साक्षात्कार से रोक रहा है। फ्रेंड्स, एक बार सड़क के एक कोने पर एक बेगर, एक भिखारी बैठे हुए थे और उस रास्ते से जब एक अनजान इंसान गुजरते हैं पैदल चलते हुए, वहां वो आदत के मुताबिक अपनी एक पुरानी टोपी लंबी करते हैं कैप, और जिसमें कहते हैं कि साहब कुछ छुट्टू रुपए अगर है तो प्लीज मुझे दीजिए। अब वहां पर जो वो भीख मांगते हैं, वो इंसान जो उन्हें देखते हैं एक सवाल पूछते हैं कि जिस डिब्बे पर, जिस बॉक्स पर तुम बैठे हो, जरा मुझे ये तो बताओ कि उस बॉक्स में क्या है। वो बेगर, वो भिखारी कहते हैं कि सर मुझे भी नहीं पता कि इस बॉक्स में क्या है, क्योंकि अब कितने सालों से मैं इसके ऊपर बैठा हुआ हूं उसका तो मुझे भी कोई अंदाजा नहीं है, मैंने कभी इसे खोलकर देखा ही नहीं है। बोले ठीक है तो जरा मुझे दिखाओ, आई एम क्यूरियस टू नो, मैं जानना चाहता हूं। अब जब वो भिखारी, वो बेगर उस बॉक्स को खोलते हैं, ही वॉज सरप्राइज्ड बिकॉज उसके अंदर कितना ज्यादा सोना, तो एक खजाना छिपा हुआ था जिसका दूर दूर तक उसे अंदाजा तक नहीं था, जो कितने सालों से उसके पास था, उसके साथ था, जिसके ऊपर वो बैठा हुआ था, और प्रोबेबली ही सिंपली नेवर न्यू दैट। यू नो, उस बेगर का तो पता नहीं, मगर इस कहानी में वो अनजान इंसान या वो स्ट्रेंजर जो थे वो कोई और नहीं मगर वो मैं हूं, और जो आज के इस प्रोग्राम में आपको ये बताने वाला है कि आपके अंदर कितना बड़ा एक खजाना छिपा हुआ है जो ऑलरेडी आपके साथ है, जिसका शायद दूर दूर तक हमें कोई अंदाजा भी नहीं था। बुद्ध, जिन्होंने कहा था एनलाइटमेंट को, एंड दैट वाज एंड ऑफ सफरिंग, यानी कि जब इंसान वो एनलाइटमेंट पा लेता है उसके जिंदगी के सभी दुख दर्द खत्म हो जाते हैं। एनलाइटमेंट ये कोई गोल नहीं है, ये कोई इच्छा नहीं है, इसे गोल या इच्छा ना बना दीजिएगा, ये एक एहसास है, एक अवस्था है। लोग अपने दुख से इतना दुखी नहीं है जितना दुखी किसी और के सुख से है। जब आपका आइडेंटिटी ही आपके पोजेशंस बन जाते हैं तो आप अपनी सही पहचान भूल जाते हैं। Die before you die and know that there is no death। ये सारी चीजों से दूर होना चाहते हैं तो मैं आपको यहां पर एक स्टेप देना चाहता हूं, एक टेक्निक देना चाहता हूं कि जिसके द्वारा आप अपने माइंड को धीरे धीरे उस पॉज में ला पाएंगे, ऑफ सिचुएशन में ला पाएंगे। लिव इन नाव।